السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، قال ابن حجر رحمه الله وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت: قلت يا رسول الله إني امرأة أشد شعر رأسي أفأنقضه لغسل الجنابة وفي رواية وللحيضة، فقال: لا، إنما يكفيك أن تحثي على رأسك 3 حثيات. رواه مسلم. ہم لوگ بلوغ المرام سے کتاب الطہارہ میں باب غسل الجنابہ حکم الجنب پڑھ رہے ہیں. اس باب میں ہم نے کئی ساری حدیثیں پڑھ لی ہیں. باب کی چند آخری حدیثیں، آخر کی 3 حدیثیں بچی ہوئی ہیں، ہم اس کو پڑھ رہے ہیں. اس میں جنابت کے جو طریقے ہیں پیچھے حدیثوں میں بتائے گئے ہیں، تفصیل سے ان کو پڑھا ہے. اس میں ایک نیا مسئلہ پڑھیں گے کہ اگر کوئی عورت ہے اور اس کے بال چوٹی دار ہیں یا یہ ہے کہ گھنے ہیں، تو غسل کے سلسلے میں ہم نے پڑھا کہ بال کی جڑ تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پانی پہنچاتے تھے، یہاں پر وہ کیا کرے گی. اس حدیث سے اس کی وضاحت ہوتی ہے. پہلے حدیث کا ترجمہ دیکھتے ہیں، پھر اس کی شرح اور مسائل. عن ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، قالت، کہہ رہی ہے: قلتو، میں نے کہا: یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انی امرأۃن، میں ایک ایسی عورت ہوں، انی امرأۃن، میں ایک ایسی عورت ہوں، اشد شعر راسی، جو اپنے سر کے بال کو مضبوط باندھتی ہوں. میں ایسی عورت ہوں جو اپنے سر کے بال کو مضبوط باندھتی ہوں، بہت مضبوط کر کے اس کو باندھ لیا کرتی ہوں. افأنقضه لغسل الجنابة، تو کیا میں اسے غسل جنابت کے لیے کھولوں، یعنی بڑی مشقت کے ساتھ باندھ لیتی ہوں، مضبوط باندھ لیتی ہوں، تو اس لیے جنابت کی جب جب ضرورت پڑے تب تب اس کو کھولنا اور پھر اس کے بعد اس کو باندھنا، یہ تو میرے لیے بڑی مشقت کا مسئلہ ہوگا، بڑی مشقت والی بات ہوگی، تو کیا مجھے کھولنا ہی پڑے گا. افأنقضه، تو کیا میں اس سر کے بال کو کھولوں غسل الجنابت، غسل جنابت کے لیے، ناپاکی والے غسل کے لیے. کہہ رہے ہیں وہ فی روایت، اور ایک روایت میں ہے وللحیضت، اور حیض کے غسل کے لیے، یعنی غسل جنابت کے لیے اور حیض کے غسل کے لیے، یعنی جیسے عورت کا حیض ختم ہو جاتا ہے تو اس کے بعد وہ غسل کرتی ہے اور پھر نماز پڑھتی ہے. تو کہہ رہے ہیں کہ اگر اس طرح کے غسل کی ضرورت پڑے تو کیا میرے لیے ضروری ہوگا کہ میں ان بالوں کو کھولوں. فقال لا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، انما یکفیک، تمہارے لیے کافی ہوگا، ان تحثی علی راسک، کہ تم ڈالو اپنے سر پہ 3 حثیات، 3 چلو پانی. تحثی، معذرت چاہتا ہوں، کھانسی ہے، سردی کا موسم ہے، پتہ نہیں کہاں سردی لگ گئی. فقال لا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، انما یکفیک ان تحثی، تمہارے لیے کافی ہوگا کہ تم اڈیلو، تحثی اڈیلو، حسا یحثی، اڈیلنا، ڈالنا، چلو بھر کے ڈالنا، اعلی راس کی اپنے سر پہ 3 حثیات، 3 چلو، حثیات چلو بھر کے.
रवाहु मुस्लिम, इमाम मुस्लिम ने इसकी रिवायत की है। तो इस हदीस से पता चला कि अगर कोई औरत ऐसी है कि जिसके बाल बड़े मजबूती से बांधे जा रहे हों, उसने मजबूती से अपने बालों को बांध लिया हो, ऐसी तरह से उसके घुंघराले बाल हों और उसको बार बार खोलने और बांधने में काफ़ी मशक्क़त का सामना करना पड़ता हो, तो ऐसी सूरत में उसके लिए जायज़ है कि वो अपने सर पर 3 चुल्लू पानी बहा लें और उसके बाद बाकी जिस्म पर पानी डाल के नहा लें। समझ रहे हैं कि अगर ऐसी सूरत हाल किसी के साथ है कि वो अपने सर के बालों को बहुत मजबूती से बांध लेती है और बालों को खोलने में और फिर उसे बांधने में काफ़ी मशक्क़त का सामना करना पड़ता है, तो ऐसी सूरत में उसके लिए जायज़ है कि बालों को ना खोले बल्कि 3 चुल्लू पानी अपने सर के बालों पर बहा लें और उसके बाद नहा लें, उसका गुस्ल हो जाएगा। अब चाहे वह गुस्ल गुस्ल जनाबत वाला हो, चाहे वह गुस्ल गुस्ल हैज़ वाला हो, हर तरह का गुस्ल उससे मुकम्मल हो जाएगा। ठीक, चले आगे वाली हदीस देखें। आगे की हदीस में आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा क़ालत, आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नी ला उहिल्लुल मस्जिद, मैं हलाल नहीं समझता हूँ मस्जिद को, मैं हलाल नहीं करता हूँ मस्जिद को, लिहाइदिन हाइज़ा औरत के लिए, वला जुनूबिन और ना ही जुनूबी आदमी के लिए, मैं मस्जिद को हलाल नहीं करता हूँ ना तो ऐसा औरत के लिए और ना ही जुनूबी आदमी के लिए। रवा अबू दाऊद व सहाहु इब्न खुज़ैमा, अबू दाऊद ने इसकी रिवायत की, इब्न खुज़ैमा ने इसको सही कहा है। इस हदीस से क्या पता चला कि अगर कोई आदमी जुनूबी है या कोई औरत हालत हैज़ में है तो मस्जिद में ना जाए। कोई आदमी जुनूबी है यानी उसको जनाबत लाहिक हो गई है, ऐसी तरह से कोई औरत हालत हैज़ में है तो मस्जिद में ना जाए। ये मस्जिद में जाने से रोका गया है, लेकिन अगर उसके साथ मजबूरी है यानी उसका रास्ता मस्जिद से होकर गुजरता है तो मस्जिद में जाकर ठहरना तो उसके लिए मना है, लेकिन मस्जिद से गुजरने में कोई ममानियत नहीं है। कुरान करीम में इल्ला आबिरी सबीलिन, मगर एक ही जो उसको पार करने वाला हो, जो वहाँ से गुजरने वाला हो तो वहाँ से गुजर सकता है। एक मसला कि वहाँ पर ठहरने की ममानियत है, वहाँ से गुजरने की ममानियत नहीं है। अगर कोई और रास्ता उसको नहीं मिलता है, मस्जिद ही से उसका रास्ता गुजरता है, तो ऐसी सूरत में आदमी वहाँ से जा सकता है। दूसरा मसला ये कि आप सल्लम ने फरमाया कि मैं किसी मर्द हाइजा औरत के लिए या किसी जुनूबी मर्द के लिए मस्जिद को हलाल नहीं करता, हलाल नहीं समझता यानी दुरुस्त नहीं समझता, दुरुस्त नहीं कहता, तो मस्जिद में जाना मना है। अगर कोई आदमी मस्जिद में है या कोई औरत मस्जिद में गई उसको हैज़ आ गया तो उसको उस पर कोई गुनाह नहीं, क्योंकि उसके अपने बस की बात नहीं थी, मस्जिद में गया था लेटा और उसके बाद वो जुनूबी हो गया, या इसी तरह से कोई औरत गई थी और उसका पीरियड वहाँ पर शुरू हो गया। अलबत्ता ये है कि अगर कोई शख्स जुनूबी हो जाए, ऐसी तरह से किसी औरत को हैज आ जाए तो उसको फौरन मस्जिद से निकल जाना चाहिए, मस्जिद में अगर ये चीज़ वाकई हो जाती है तो उस पर आदमी का अपना इख्तियार नहीं है, इस वजह से उसको गुनाह नहीं है, लेकिन मस्जिद में बाकी रहना और मस्जिद से निकलना ये आदमी के अपने इख्तियार में है। अगर वो इस हालत के बाद भी मस्जिद में रहता है तो ऐसी सूरत में गुनहगार। ठीक, देखें आगे कहते हैं, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा आयशा इसी रिवायत है, क़ालत कह रहे हैं, कुंत अग्तसिल अना व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन इनाइन वाहिदिन, कुंत अग्तसिल, मैं नहाती थी अना, देखें कुंत अग्तसिल मैं नहाती थी, अना क्यों लाया गया है, आप लोग जानते हैं कि ज़मीर मुत्तसिल पर आत्फ नहीं किया जा सकता है, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कलमे रसूल को आत्फ करने के लिए अना लाया गया है, तो कुंत अग्तसिल अना, नहाती थी मैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी, मिन इनाइन वाहिदिन, एक ही बर्तन से, मैं और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों लोग एक ही बर्तन से नहाते थे यानी गुस्ल जनाबत करते थे। तख्तलिफ़ु अयदीना फ़ीही, हमारे हाथ उसमें मुख्तलिफ़ हुआ करते थे, हमारे हाथ बारी बारी उसमें आते थे। तख्तलिफ़ु अयदीना फ़ीही, हमारे हाथ उसमें बारी बारी पड़ते थे। तख्तलिफ़ु अयदीना फ़ीही, हमारे हाथ बारी बारी उसमें पड़ते थे।
यानी एक ही बर्तन से नहाते थे जैसे टब है, और एक चुल्लू पानी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेते थे, इसी तरह से एक चुल्लू पानी, एक लप पानी हत्याशा लेती थी। तो दोनों लोग एक ही बर्तन से नहाते थे और एक लप इधर से ये ले रहे हैं, एक लप उधर से वो ले रहे हैं, अपने चुल्लों में भर भर के पानी नहा रहे हैं। कह रहे हैं कि ये कौन सा गुस्ल था, मिनल जनाबती गुस्ल जनाबत, गुस्ल जनाबत था, और इसमें हम दोनों एक साथ एक ही बर्तन से नहाते थे। इससे क्या साबित हुआ कि अगर कोई आदमी ऐसा है एक ही बर्तन से नहाना चाहे तो ऐसी सूरत में उसको इजाजत है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। बाकी इसकी तफसील आपने शुरू की हदीस में, अंत में बुरा वगैरह के हदीस में पढ़ लिया, उसके बाद एक रवायत और उसको भी पढ़ लेते हैं ताकि बात मुकम्मल हो जाए। وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان تحت كل شعره جنابه صلى الله عليه وسلم نے فرمایا کہ ہر بال کے نیچے جنابت ہے، ہر بال کے نیچے جنابت ہے، فاغسلوا الشعر، تو تم اپنے بالوں کو دھلو، تم اپنے بالوں کو دھلو، وانقوا البشره، اور چمڑے کو صاف کرو، اپنے بالوں کو دھلو اور چمڑے کو साफ करो। हदीस देखे रवा अबू दाऊद और तिर्मिज़ी ने ज़ईफ़ाहु, कह रहे अबू दाऊद और तिर्मिज़ी ने इसकी रिवायत की है लेकिन दोनों ने इसको ज़ईफ़ कहा है। वली अहमद अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा रवाहु, इसी तरह से इमाम अहमद में आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की तरह की सनद से है इसी तरह की हदीस। वफ़ी रावी मजहूल, और इसमें एक रावी मजहूल है, यानी हदीस सही नहीं है, हदीस सही नहीं है, हदीस में एक रावी मजहूल है। अगर उस रावी का नाम जानना चाहे तो उस रावी का नाम है हारिथ बिन वजीह, हारिथ बिन वजीह, हारिथ बिन वजीह इसमें मजहूल रावी है, इस वजह से इस हदीस को ज़ईफ कहा गया, यह हदीस ज़ईफ है। सही बात यह है कि आदमी को गुस्ल करते हुए पूरे जिस्म की सफाई करनी चाहिए, अच्छी चीज़ है, लेकिन यह है कि हर बाल के नीचे गंदगी है, गलाजत है, ये वाली बात सही नहीं है। आदमी को जितना हो सके अपने पूरे जिस्म की सफाई करे, सर के बालों के सिलसिले में इजाज़त है कि अगर उसने बहुत सख्ती से अपने बालों को बांध रखा है तो ऐसी सूरत में अपने सर के बालों पर थोड़ा सा पानी तीन चुल्लू करके बहा लेगी और उसके बाद फिर वो नहा लेगी। तो ये हम लोगों की किताब उत्तहारा से बाबुल गुस्ल मुकम्मल हुआ। अब बाबुल गुस्ल के बाद इंशाल्लाह अगला बाब आ रहा है बाबुल तैमुम। इस बाब में आपने जो कुछ पढ़ा इसमें अगर कुछ सवाल हो तो आप लोग कर सकते हैं। अभी हम लोगों ने जो हदीसें पढ़ी उसमें ख़ास तौर से गुस्ल जनाबत के अहम मसाइल बताए गए, उसमें ये कि अगर किसी औरत को गुस्ल जनाबत या गुस्ल हैज करना है और उसने अपने सर के बालों को बहुत मजबूती से बांध रखा है तो ऐसी सूरत में उसको इजाज़त है कि अपने सर के बालों पर तीन चुल्लू पानी बहाए और उसके बाद बाकी इसको अच्छी तरह से धो करके नहा लें। उसके अलावा एक मसला मालूम हुआ कि अगर कोई आदमी जुनूबी है या इसी तरह से कोई औरत हायजा है तो मस्जिद में ना जाए। अगर मस्जिद से गुजरने के अलावा कोई और रास्ता उसको नहीं मिलता है तो ऐसी सूरत में वो मस्जिद से गुजर सकता है। तीसरी चीज़ ये कि अगर मस्जिद ही में उसको उस जनाबत लाइक हो गई ऐसी तरह से किसी औरत को हैज़ आ गया तो ऐसी सूरत में वो मस्जिद से निकल जाएगी। इसके अलावा एक चीज़ ये भी मालूम हुई कि अगर एक ही बर्तन से भी अभी गुस्ल जनाबत करें तो इसमें कोई हरज की बात नहीं है, और इसमें जाहिर है कि किसी भी जिस्म के हिस्से में गलाजत लगी हो सकती है लेकिन इसमें कोई हरज की बात नहीं है। मियाँ बीवी एक ही बर्तन से गुस्ल फरमा सकते हैं, एक ही बर्तन से गुस्ल कर सकते हैं, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला ने गुस्ल फरमाया था। बाकी कोई सवाल आप लोगों को करना है तो कर सकते हैं। इंशाल्लाह अगला बाब कल से शुरू करेंगे। वीडियो बंद करते हैं, कोई सवाल कर जी।